मुझे काफी अच्छा महसूस हो रहा है सर। आपने बिल्कुल जहाँ पे मेरा पिन पॉइंट था प्रॉब्लम का उसको पकड़ा है। तो सर आपने उस पॉइंट को पकड़ा और मैं फर्स्ट सेशन के बाद ही बहुत अच्छा महसूस कर रहा हूँ। और मैंने 1.5 साल तक इतनी मेडिसिन खाई है, इतने धक्के खाए हैं, इतनी बार फिजियोथेरेपी ली है और मुझे कोई भी अच्छा फिजियोथेरेपिस्ट कम चाइरोप्रैक्टर मिल ही नहीं रहा था। क्या इश्यूज आपको आ रहे हैं? सर मेरा नाम डॉक्टर मनोज कुमार है। मैंने फिजिक्स में पीएचडी किया हुआ IIT दिल्ली से। मैं पिछले 1.5-2 साल से गर्दन के दर्द से परेशान था। इसके लिए मैंने काफ़ी सारे ट्रीटमेंट लिए सर। सबसे पहले जो है मैंने जो न्यूरोलॉजिस्ट को दिखाया सर, उन्होंने मेडिसिन दी। मैंने 1 महीने तक, 2 महीने तक, 3 महीने तक ऐसे एक एक करके मेडिसिन बढ़ती रही, लेकिन जब तक मैं पेन किलर खाता रहा तब तक दर्द फील नहीं हुआ। जैसे ही 24 घंटे बाद भी यदि एक पेन किलर भी मिस हो जाए तो मुझे काफ़ी पेन महसूस होता था। फिर मैंने डॉक्टर को बताया कि आपके ट्रीटमेंट से तो मेरा पेन घटने की बजाय बढ़ हो रहा है। तो डॉक्टर ने मुझे MRI कराने की सलाह दी। फिर मैंने सिर्फ पूरे स्पाइन की MRI कराई, सिर्फ गर्दन की बजाय पूरी स्पाइन की, और स्पाइन में MRI में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आई। ज़्यादा मुझे पेन कान के पीछे के एरिया में और वे कंधे तक और हाथों तक जा रहा था। तो मैंने सोचा कि हो सकता है कि कान में कोई प्रॉब्लम हो, इसलिए मैंने ENT स्पेशलिस्ट से भी सलाह ली। तो उन्होंने मुझे जो कान के पीछे बोन होती है मेस्टोइड, इसका CT स्कैन कराने की सलाह दी, लेकिन उसका CT स्कैन भी बिल्कुल नॉर्मल रहा, कोई प्रॉब्लम नहीं आई। फिर मैं इवन इतना परेशान हो गया था कि गर्दन के दर्द से मैंने इतनी जगह पे फिजियोथेरेपी कराई। सब जो फर्स्ट गो में ट्रीटमेंट करते थे वैसा ही करते थे सर। मैंने फर्स्ट सेशन में जैसे मालिश की, जैसे कोई मशीन लगाई, मैंने 30-40 सेशन अलग अलग 10-10 सेशन करके अलग अलग फिजियोथेरेपिस्ट के पास गया। और एक्चुअल में वो जो मेरी मेन प्रॉब्लम थी उसको पकड़ नहीं पा रहे थे। एक समय ऐसा था कि मैं बिल्कुल इस प्रॉब्लम को लेकर के स्ट्रेस और डिप्रेशन में आ गया था। इसलिए मैं न्यूरोसाइकेट्री के पास भी हॉस्पिटल में एडमिट रहा। तो उन्होंने मुझे इस प्रॉब्लम की बजाय कुछ और मेडिसिन दी, तो थोड़ा मुझे रिलीफ महसूस हुआ, लेकिन जो ओरिजिनल प्रॉब्लम थी वो वैसी की वैसी बनी रह गई। तो फिर मैंने सोचा कि क्यों ना किसी चाइरोप्रैक्टर की हेल्प ली जाए। लूज अपने सर और ढीला ढीला लूज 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 रिलैक्स lose, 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 relax, lose, lose, lose. हाथ गर्दन के नीचे लगाओ। लूज, ढीला ढीला ढीला। लूज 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 लूज, हाथ ढीला छोड़, ढीला नहीं, ठीक है।
छोड़ेंगे, रिलैक्स, लूज। तो सर मैंने अभी आपका एक सेशन कंप्लीट किया है, अब आपको कैसा रिलीफ? मुझे काफी अच्छा महसूस हो रहा है सर। आपने बिल्कुल जहाँ पे मेरा पिन पॉइंट था प्रॉब्लम का उसको पकड़ा है, और मैं फर्स्ट सेशन के बाद ही बहुत अच्छा महसूस कर रहा हूँ। और मैंने 1.5 साल तक इतनी मेडिसिन खाई है, इतने धक्के खाए हैं, इतनी बार फिजियोथेरेपी ली है, और मुझे कोई भी अच्छा फिजियोथेरेपिस्ट कम चाइरोप्रैक्टर मिल ही नहीं रहा था। एक बार जरूर जरूर डॉक्टर एस के गर्ग को दिखाएं। वे ट्रीटमेंट चाहे ना लेना चाहें लेकिन जरूर एक बार दिखाएं। किसी को भी इस प्रकार का पेन है, ये मेरी पर्सनल रिकमेंडेशन है। मैं खुद बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर हूँ। किसी की कोई आज तक मैंने न एडवर्टाइजमेंट की है, न कुछ ऐसा किया है। मैं खुद साइंटिफिक सोच से सोचता हूँ। डॉक्टर साहब ने पहले 5 सेशन और फिर आगे बिल्कुल मैक्सिमम 10 सेशन लेने की सलाह दी थी, लेकिन मुझे ये लग रहा है कि 5 सेशन क्या, मैं 2-3 सेशन में ही 100% पूरी तरह से ठीक हो जाऊंगा। तो सर का हमने सीटी भी देखा, इनका एक्सरे एमआरआई भी हमने देखा, तो जैसी इनको प्रॉब्लम थी वो कहीं ना कहीं मिसडायग्नोज रही, और प्रॉब्लम पूरी तरीके से इनकी पहले नहीं कुछ इलाज हो पाया सही तरीके से। तो सर ने हमें सारी चीज़ें दिखाई, हमने सही तरीके से पूरा असेस किया, और पेशेंट का रिजल्ट आज आपके सामने है। मैं ज़्यादा नहीं बोलना चाहूँगा क्योंकि काफ़ी लंबा वीडियो हो जाएगा। तो बस एक मैसेज दूंगा कि आप जब आते हैं तो मेरी हर वीडियो में बोलता हूँ कि प्लीज़ रिक्वेस्ट है कि आप थोड़ा विश्वास करके आप आएँ, और उस विश्वास पे खरे भी हम उतरेंगे, लेकिन आपका विश्वास ज़्यादा ज़रूरी है। ट्रीटमेंट पूरा करें, ये नहीं कि आप 1 या 2 सेशन लेके मेरे पास चले जाते हैं, तो आपको 100% आप रिजल्ट लेकर ही जाएंगे। थैंक यू।